अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उर्दू मीडिया टीवी में खुश आमदीद। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो एपिसोड नंबर 17 में आपने देखा है कि क्या हुआ है, लेकिन आज हम बात करेंगे एपिसोड नंबर 18 में क्या होने वाला है। आपने पहले देखा है कि निकाह की तैयारियां अरूज पर होती हैं। महविश अपने कमरे में सज धज के निकाह का जोड़ा पहन के बैठी होती है, बिल्कुल तैयार। अचानक से दरवाज़े पे दस्तक होती है तो शहवार की पहली बीवी दरवाज़े पर मौजूद होती है। महविश दरवाज़ा खोलती है, तुम जैसे ही दरवाज़ा खोलती है तो देखकर परेशान हो जाती है। शहवार की पहली बीवी महविश को एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद करती है। उसके बाद बोलती है कि मैं शहवार की बीवी हूँ। उसके आगे दोस्तों ये होना है कि दानिश अपनी गाड़ी में जा रहा होता है तो टीचर की कॉल आ जाती है दानिश को। टीचर उससे कहती है कि दानिश साहब, आप जो रूमी लड़की देखी खड़ा है आपके लिए, आप उसके लिए शादी कर लो, उस लड़की से शादी कर लो। तो आगे से दानिश कहता है कि आपने वो लड़की देखी है? कहती है नहीं, मैंने नहीं देखी, पर वो उसकी दोस्त है। तो दानिश बोलता है वो आपकी बात कर रहा है। तो ये बात सुनकर वो परेशान हो जाती है। उसके बाद शहवार के घर में काफ़ी गुतम गुता होती है। उस दौरान पुलिस भी आ जाती है। शहवार ने कुछ शेयर्स में घपला करके कुछ शेयर हड़प लिए होते हैं, तो पुलिस भी आ चुकी होती है। तो शहवार अपनी बीवी को कहता है कि रोको इन्हें। तो वो कहती है, शहवार कहता है कि रोको इन्हें, मेरी बेइज्जती होगी। वो कहती है अभी बेइज्जती तो आगे होनी है, ये तो कुछ भी नहीं है। तो आगे ये होना है कि शहवार को जेल भी हो सकती है। उसके बाद महविश वहाँ से दर बदर होकर अपने बेटे के पास, रूमी के पास स्कूल में आती है। रूमी से मिलती है हंस के। जब रूमी से मिल रही होती है तो उससे पूछती है कि बेटा मैं कभी कभार यहाँ मिलने आ जाया करूँ। तो रूमी कहता है नहीं। तो वो पूछती है क्यों? तो रूमी जवाब देता है कि मेरे फ्रेंड्स पूछेंगे कि ये कौन है। तो वो आगे से हंसकर कहती है कि बता देना ये मेरी मम्मा है। तो आगे से रूमी कहता है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कह सकता। तो उसके बाद रूमी चला जाता है। वो यहाँ बैठकर ज़ोरों कतार से रोने लगती है। दोस्तों, उसके बाद आगे देखते हैं कि आगे ड्रामे में क्या होता है। आप अपनी राय का इजहार जो हमें कमेंट बॉक्स में करें। क्या महविश को अपने शहवार अपने घर में रहने देगा या नहीं, या शहवार की बीवी महविश को अपने घर में रखेगी, तो किस तरह से रखेगी, तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारा चैनल उर्दू मीडिया टीवी को सब्सक्राइब लाजमी करें। शुक्रिया।